अबे रुक जा, गीले में मुझे काटना बंद कर बेवकूफ। अपन भिंडी है, कोई चेली की टॉफी नहीं। पानी टपकाते हुए काटेगा ना तो मेरा सारा लेस बाहर आ जाएगा, फिर तेरी सब्जी नहीं चिपचिपा गोंद बनेगा रे। अपन को धोने के बाद सूती कपड़े से एकदम तगड़ा ड्राई कर, फिर काट। एक भी तार नहीं निकलेगा, एकदम कुरकुरी बनूंगा। पकाते टाइम अगर थोड़ा सा नींबू या अमचूर डाल दिया ना तो मेरा बचा कुचा चिपचिपापन भी हमेशा के लिए खल्लास। मजाक मत समझ, अपन फाइबर से फुल लोडेड है। कच्चा चबाने की आदत डाल ली तो तेरी डाइजेशन की मशीन को एकदम मक्खन कर दूंगा रे। हम हरी सब्जियों के बॉस हैं रे। मेरी ताकत समझ गया ना तो कमेंट में कुरकुरी लिखकर हाजिरी लगा और अपने दोस्तों को चिपका दे ये वीडियो।